स्टोरी सुनाता हूँ। तो आ जाओ मेरे साथ। अभी मैं जल्दी से स्टोरी सुनाता हूँ कि मेरे पीसी के साथ हुआ क्या जो पिछली बार था। ये चुप कर जा। तो मैं जा तो बिल्कुल भी नहीं रहा था, मैं पीसी पे रोब्लॉक्स खेल रहा था। फिर बाद में अचानक से एक चोर मेरे घर घुस गया। वो पीसी बहुत ख़राब सा था, लैग मारा था, मुझे गुस्सा आ रहा था कि उस पर, लेकिन जैसे तैसे करके मैं खेल रहा था। एक चोर आया, सब कुछ चोरी करने लग गया, मेरी उस पर नज़र पड़ गई। मैंने बोला ये पीसी भी उठा के ले जाओ वरना शोर मचा दूँगा। वो पीसी भी ले गया। अब मेरे पास वीडियो बनाने के लिए कोई चीज़ ही नहीं है। मुझे अब एहसास हुआ मेरे पास कोई चीज़ ही नहीं है वीडियो बनाने के लिए। अब मैं क्या करूँ? नया पीसी ख़रीदना पड़ेगा। मेरी जैसे तैसे करके पेंशन आई है 2500 रुपये बोलो, डॉलर बोलो, जो भी बोलो। अब हम जाएंगे दुकान पे। दुकान का है सही है। हाँ, अच्छा सा केस ढूंढना है हमें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता हम कौन सा ख़रीदें, लेकिन अच्छा होना चाहिए बस। ये वाला अच्छा लग रहा है, ये वाला अच्छा है, ये ख़रीद लिया मैंने। ज़्यादा महंगा नहीं ख़रीदना, मेरी हालत ख़राब हो जाएगी ज़्यादा महंगा ख़रीदने से। ये वाला अच्छा लग रहा है, ये वाला, ये ख़रीदते हैं। एक CPU। एक सेकंड, अभी पहले हमें अब बिल्डिंग पर जाना है और अपना पीसी का केस डाल लेते हैं। आजा जल्दी आ। इंसर्ट। अब अपना मदरबोर्ड डालते हैं। हाँ, कंपैटिबल है। अब देखते हैं रैम कौन सी डलेगी। रैम यहाँ पर लिखा है DDR4 डलेगी, तो हमें ये DDR4 ही रैम ख़रीदनी पड़ेगी। रैम DDR4 जिसके ऊपर लिखा हो, ये रही DDR4। 1 2 2, एक सेकंड, 3 4, सही हो गया। अब यहाँ पर, अबे यार इसमें 2 रैम डलती थी, मैंने गलती से ज़्यादा ही ख़रीद ली। कुछ पीसी में 4 डलती थी रैम, ज़्यादा ख़रीद ली। खैर है। CPU डलेगा AM4 का, AM4 लिखा भी था। CPU AM4 ये रहा, सामने में ही मिल गया, ख़रीद ले। चलो CPU भी डाल देते हैं यहाँ पर। ये डाल दिया, कंपैटिबल हो गया, ग्रीन लाइन हो गई है। वीडियो, ग्राफिक कार्ड तो डाला ही नहीं। ग्राफिक कार्ड हम कोई अच्छा सा 1 GB का तो नहीं डालने वाले। ग्राफिक कार्ड हम डालेंगे 4 GB का लेटेस्ट, एकदम मस्त होता है क्योंकि ये। अब कूलर हमें AM4 का ही चाहिए, कूलर पीसी के लिए। यहाँ पर हम कूलर में तो आ चुके हैं, AM3+ है यार यहाँ तो। AM4, ये रहा AM4। ये यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, जल्दी आ। ये डाल दिया। अब पावर सप्लाई 365 वाट की चाहिए हमें, 365 वाट की। सही है। कहाँ पे जाना था? हाँ, पावर सप्लाई पे। ये यहाँ पर हम सीधा 400 वाट की ख़रीद लेते हैं। ये वाली अच्छी लग रही है, इसको डाल देते हैं यहाँ पर। ये एक सेकंड, मैंने CPU को वो किया ही नहीं, थर्मल ग्रीस, चलो बाद में कर देंगे। ड्राइव अब हमें लेनी है, HDD और SSD। ड्राइव, ये HDD ले लेते हैं, 1 2 HDD ले लेते हैं, और ये SSD भी 2 ले लेते हैं, चलेगा। मेरी रियल लाइफ ही लैग कर गई। अच्छा, हो गया। यहाँ पर डालते हैं ये जो कुछ भी मैंने ख़रीदा है। ये असल में स्टोरेज होती है पीसी की। ये देखो, एक ये 480 GB का है। M2 ही नहीं ख़रीदा मैंने, M2 भी ख़रीदना पड़ेगा। M2 कहाँ पर है? ओए, M2 गया है, पता नहीं। मैंने ये भी नहीं ख़रीदी, $1 की ख़रीद लेते हैं, जल्दी ख़राब हो जाएगी मुझे पता। तो मेरा पीसी तो बन चुका है, मैंने स्टार्ट करके देखते हैं। ये यहाँ पर रखा, स्टार्ट करके देखते हैं चलेगा भी या नहीं। सब पार्ट्स तो सही चल रहे हैं यहाँ पर, बे उधर रखना। चलो शुरू करते हैं। चल जा चल जा चल जा चल जा। यहाँ पर इतने ज़्यादा सॉफ्टवेयर हैं। मेरा फेवरेट विंडोज़ है,
विंडोज़ 11 भी आ गया, वाह। विंडोज़ 11 ख़रीदते हैं, लेटेस्ट। हमेशा लेटेस्ट ही लेना चाहिए। बस अब मेरे पास इतने पैसे बच जाए कि मैं माइनक्राफ्ट ख़रीद सकूं, वरना मैं अपने चैनल पे क्या करूँगा। जल्दी हो, लोड हो रहा है। अपना निकनेम क्या रखूं, क्या था, जल्दी हो। हाँ मस्त चल रहा है। ऐप ख़रीदने पड़ेंगे। डाउनलोड माइनक्राफ्ट करनी है मुझे डाउनलोड। और कौन सी है चाहिए होती है? ये क्या GTA 5 को संभाल सकते हैं? GTA 5 भी कर लेते हैं। और फोटोशॉप मुझे अपनी थंबनेल्स एडिट करनी होती हैं। और क्या? और एक सेकंड, कभी कभार वायरस आ जाता है यार, वेस्ट भी ख़रीदना पड़ता है। और क्लीनर भी चाहिए, वायरस जो आ जाता है साफ़ रखना होता है अपने PC को। माइनक्राफ्ट तो हो रही है ना, हो जा, नखरे ना कर। मेमोरी नहीं है, छी, क्लीन करना पड़ेगा, इसलिए मैंने क्लीनर वो इंस्टॉल किया। अभी भी यार इतनी ज़्यादा है, इतनी जल्दी 1.6 TB कैसे हो सकती है? अब वेस्ट कर लेते हैं। वायरस तो नहीं आ गया? एक सेकंड, स्कैन करना पड़ेगा। वायरस आ गया, साफ़ करना पड़ेगा। हो गया साफ़। वो मेरी स्पेस भी वापस आ गई। अब हमें चाहिए माइनक्राफ्ट। ड्राइवर पैक की भी ज़रूरत पड़ती है, ड्राइवर पैक हमें करना पड़ता है। और फोर्टनाइट, हाँ फोर्टनाइट भी खेलनी होती है। लो फिर से वायरस तो नहीं आ गया? इतनी जल्दी स्पेस नहीं जाती भाई, देखो वायरस आ जाता है बार बार, इसको करना पड़ता है। ये हो गया सही। और हम अपना वो इंस्टॉल कर लेते हैं सब कुछ, ड्राइवर पैक। इससे सब कुछ हमारे PC सही चलने लग जाएगा। हो गया। अब इसको पकड़ के इधर रख देते हैं। चलो अब मुझे क्या, कौन सा ऐप चाहिए? वो जा बंद। मुझे कौन सा चाहिए था? अब GTA 5 भी चलेगा। और क्या चाहिए मेरे को? ये वॉलपेपर मुझे अच्छा नहीं लग रहा, वॉलपेपर वाला ख़रीद लेते हैं एक ऐप। हम वॉलपेपर भी अपना डालेंगे अच्छा वाला। चलो वॉलपेपर अच्छा वाला डालते हैं एक। ये वाला कैसे? नहीं मुझे ब्राइट नहीं चाहिए, ये वाला अच्छा है। और ये क्या भाई, ये क्या है? वायरस आ गया, वायरस आ गया, फिर से साफ़ करना पड़ेगा। इस PC में वायरस बहुत जल्दी आ रहा है। ये PC एकदम स्मूथ चल रहा है। कम से कम अब मैं माइनक्राफ्ट तो खेल पाऊँगा ना। चलो अभी इतनी खेलनी। चलो मेरे पास देखते हैं कितने पैसे बचे। 1000 में कंगाल हो गया हूँ। मुझे कस्टमर के ऑर्डर, अब मैं कस्टमर के ऑर्डर करने पड़ेंगे। इसको अपने PC में विंडोज़ 10 चाहिए। अच्छा मैं ना $198 में हो जाएगा सब कुछ। विंडोज़ 10 इंस्टॉल करने से PC में। ये रहा इसका PC। इसको खुद कुछ करना आता ही नहीं, अच्छी इतना गंदा आदमी है। विंडोज़ 10 ये रहा, कर देते हैं। चला के भी देखते हैं, माइनक्राफ्ट डाउनलोड करेंगे इसके PC में। होने दो होने दो, हो रहा है, हो जा, हो गया। चलो बस काफ़ी है, काफ़ी है। उसको वापस दे देते हैं। मैं दुकान में किधर घुस रहा हूँ, उसको वापस दे देते हैं उसका PC। ये पकड़ अपनी, मेरे पास आ जाएगा फिर पैसा। तू तो बंद हो रही। ओए किसी का मैसेज आया, पावर सप्लाई इसके PC को 500 वॉट की चाहिए। बाबा $88 लूँगा सबसे ज़्यादा। चलो 500 वॉट चाहिए इसके PC में। मैं सबसे पहले 500 वॉट का ख़रीद तो लूँ। कूलर नहीं, पावर सप्लाई। 500 वॉट कहाँ पर है? ये ख़रीद लेते हैं, बजट में आई है क्योंकि। इसके अंदर डाल देते हैं जल्दी से 500 वॉट की। चेंज करो इसको और डाल दो 500 वॉट की।
चल बड़ा चल बड़ा। अबे चल पड़ा ना। चलो मैं शॉप में क्यों घुस रहा हूँ बार बार, उसको वापस दे देते हैं उसका। ये पकड़, मिल गए कैश, लेवल अप भी हो गया। तो आज तो मैंने अपना पीसी बना लिया, एकदम मस्त चल रहा है। तो और कुछ नहीं है अब इस वीडियो में, मैंने बस पीसी बनाना था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।